हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज बहुत दिनों के बाद एक और वीडियो लेके आया हूँ यूट्यूब पे। आज एक बहुत ही खास किस्म का जानवर मेरे साथ है जिसको सब लोग पसंद करते हैं, और वो है मेरे पास ये बेबी पैरेट। यस, अभी देखो ये सिर्फ 20 दिन का है बेबी पैरेट, और अभी इसको हम ये पानी पिला रहे हैं। इससे पहले हमने दाल खिला दिया है, और इसको हम सैरेलैक भी इसी से ही देते हैं, सीरिन से ही। एंड अब ये सीरिन से ही पानी पिला रहे हैं। ये देखो, जैसे कि ये बहुत ही छोटा बच्चा है तो इसको हम अपने साथ ही रखते हैं। तो बिल्कुल फ्रैंक एंड बिल्कुल पेट हो चुका है, बिल्कुल भी नहीं काटता है ये। अब जैसे ही 1 मंथ का हो जाएगा फिर इसको हम ट्रेनिंग देंगे और बहुत बड़ा करेंगे। ऐसे ही तो हर मंथ एक नई वीडियो इसको लेकर आती रहेगी आपके पास, इस बेबी पैरेट की वीडियो। देखो देखो, कुछ नहीं खाता बिल्कुल भी। ये देखो, बहुत ही छोटा और क्यूट सा अभी ये। देखो, इसका एक हमने घर भी बना रखा है छोटा सा, जिसपे एक आर्टिफिशियल लाइट लगाई हुई है हमने, और नीचे घास बिछा रखा है। उस घर का रिव्यू मैं आपको बहुत जल्दी दूंगा, उसके लिए आपको बट मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि मैं इसकी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको दे सकूं। बहुत ही फ्रैंक है, देखो कुछ नहीं कहता। ये देखो, नहीं तो जितने बड़े पैरेट्स होते हैं बहुत ही काटते। देखो ये काटेगा बिल्कुल भी नहीं, बहुत फ्रैंक है। मतलब जल्दी से बड़ा हो जाए फिर इसको बिल्कुल ट्रेन करेंगे, बोलना सिखाएंगे सब कुछ इसको। सिर्फ 20 दिन का है पैरेट, कुछ नहीं कहता, कुछ नहीं कहता ये पैरेट। ये देखो कितना आराम से बैठ गया है अब ये, मगर ऐसे ही शोर मचाएगा। ये इसके फेदर्स, देखो पास से दिखाता हूँ। बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा अभी ये पैरेट। ओके गाइस, इसी के साथ वीडियो को मैं एंड करता हूँ। ये देखो ये देखो ये देखो, ये देखो कुछ नहीं कहता है। इसकी वीडियोस और भी आती रहेगी ऐसे ही। मेरे चैनल को प्यार देना, सब्सक्राइब करते रहना, लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना। ऐसी और भी वीडियोस आपके साथ आती रहेगी, और भी मेरी बहुत वीडियोस हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे डॉक्टर समर सनम के नाम पर। सो और भी बाकी वीडियोस भी मेरी देखना। ओके गाइस, थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट, लव यू सो मच।